प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। आज हम 1 से लेकर 100 तक काउंटिंग सीखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। ये है वाइट कलर, ग्रीन कलर, ब्लैक कलर, मैजेंटा कलर, सिल्वर कलर, स्काई ब्लू कलर, ब्लू कलर, येलो कलर, रेड कलर, डार्क ग्रीन कलर, ऑरेंज कलर, पिंक कलर, पर्पल कलर और यह है बच्चों ब्राउन कलर। ये है बच्चों 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85
86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100। अब हम बच्चों जो हमारे हेल्पर्स होते हैं, हमारे सहायक होते हैं, उनके बारे में जानेंगे और स्पेलिंग्स याद करेंगे। ये है बच्चों शोल्जर। शोल्जर मीन्स सैनिक। S O L D I E R शोल्जर। शोल्जर मीन्स सैनिक। ये है बच्चों कारपेंटर। कारपेंटर मीन्स बढ़ई। C A R P E N T E R कारपेंटर। कारपेंटर मीन्स बढ़ई। बढ़ई क्या करता है बच्चों? ये लकड़ी का काम करता है। ड्राइवर। ड्राइवर मीन्स चालक। D R I V E R ड्राइवर। ड्राइवर मीन्स चालक। प्लम्बर। प्लम्बर मीन्स नलसाज। P L U M B E R प्लम्बर। प्लम्बर मीन्स नलसाज। ये है बच्चों नर्स। नर्स मीन्स परिचायिका। N U R S E नर्स मीन्स परिचारिका। स्वीपर। स्वीपर मीन्स सफाई कर्मचारी। S W E E P E R स्वीपर। स्वीपर मीन्स सफाई कर्मचारी। ये है बच्चों एडवोकेट। एडवोकेट मीन्स वकील। A D V O C A T E एडवोकेट। एडवोकेट मीन्स वकील। तो आज हमने बच्चों 1 से लेकर 100 तक काउंटिंग सीखी और हमने आर हेल्पर्स के बारे में भी जाना। थैंक्स फॉर वॉचिंग।